Hello dear students, today again I'm here with a video to explain the pie diagram. In my previous video I have explained the pie diagram, and today also I'm here with some of the examples to draw the pie diagram. How will you draw the pie diagram? Now suppose if a question is given like the taste of 500 people, taste of 500 people for different foods are recorded. Like type of food, suppose we take North Indian, South Indian, Chinese item le sakte ho. After this Chinese, you can take Italian. After this, you can take Mexican. Right, suppose these types of food we have taken. And the number of persons who like these types of foods. Here we have taken 500 people. We have asked 500 people about their taste. And we have collected the data for different tastes of the people for different foods, and we have taken the data of 500 people, right? So here suppose this is the question: number of people are 150, who likes North Indian, 100 likes South Indian, 125 like Chinese, 75 like Indian, and 50 likes Mexican. Now, you have to draw a pie diagram. Suppose this is the question. Draw a pie diagram to show the above two things. Right? So, what we will do is, first we will convert it into percentage. First, we will convert it into percentage. Now, what we will do to convert it into percentage? We will again make a table, type of food. Right, number of people, then percentage of people. So we will take the total number of percentage, na? Percentage, kitne percent log hain. Kyunki hame ise percentage mein calculate karna aur uske baad use degree mein convert karna. Theek hai, degrees, number of people in terms of degrees, right? So food we take North Indian. I'm writing in shortcut, 150, South Indian, 100, Chinese, 125, Italian, 75, and Mexican, 50. How would we calculate the percentage? हम लोग total percentage निकाल लेते हैं कि total किया इन सब का total निकाला कितने marks आए divide by total number, और हम लोग यही निकालते हैं जब हम लोग अपने मार्क्स की परसेंटेज निकालते हैं. दिस इज द टोटल 500 पीपल. तो हाउ मच मार्क्स, हाउ मच परसेंट मार्क्स वी हैव गॉट इन नॉर्थ इंडिया. नाउ हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द टेस्ट. हम लोग जब सपोज ये इंग्लिश होता, मैथ्स होता, साइंस होता, मार्क्स की बन होते, देन तो मार्क्स के हिसाब से हम लोग स्कूल में परसेंटेज निकालते हैं. बट अगर अभी मैं यहाँ पे बात करूँ कि नॉर्थ इंडियन में कितने परसेंट लोग इंटरेस्टेड हैं, लोगों का टेस्ट कितने परसेंट लोग नॉर्थ इंडियन में इंटरेस्टेड थे, तो इसका हम परसेंटेज निकालें. परसेंटेज कैसे निकलता है? जितना जितने पीपल यहाँ हैं डिवाइड बाय टोटल इनटू 100, सो इट इज 30%. सेम विद दिस, 100 डिवाइड बाय 500, दैट मींस टोटल इनटू 100, दिस इज 20%. अगेन 125 डिवाइड बाय 500 इनटू 100, दिस 25%. Then it is 75 divided by 500 into 100. This is 15%. And then 50 divided by 500 into 100. This is 10%. Right. So we have converted into percentages. This calculation you can also do in rough side, but I have done it here just to explain it to you. This can be done in the rough side, and you can only write the percentage in this column. Right. And now come to the
Now we have to convert it into degrees. Total in a circle there are 360 degrees. So we have to convert it into degrees. So 30% का मतलब क्या? 360 का 30% कितने degree हुई? So we have to calculate it like this. 30% that means 3400 into 360 degree. 20/100 × 360, 25/100 × 360, 15/100 because ये percentages है ना 360 and last is 10/100 × 360 तो ये कितना कितना आ गया पहला वाला है 108 degree then 72 degree then 90 degree 54 degree and 360 अब यहाँ पे अभी तो हमने सिर्फ ये कैलकुलेट किया है डिग्री में इसको प्लॉटिंग तो अब करनी पड़ेगी हमें अब हम इसकी प्लॉटिंग करेंगे पाई डायग्राम हम एक सर्कल बनाएंगे विद द हेल्प ऑफ कंपास अब आपने कंपास की हेल्प लेनी है उसके अंदर सबसे बेस्ट होता है कि आप एक सेंटर पे लेके एक आप हॉरिजॉन्टल ये रेडियस सबसे पहले हमने ये रेडियस बना दिया इस रेडियस पे व्हील कीप अवर प्रोटेक्टर जो चांदा आता है ना डी उसको उसका जो सेंटर पार्ट है वो हम इस रेडियस के यहाँ पे रखेंगे बिल्कुल पॉइंट पे और सबसे पहला हम बनाएंगे 108 डिग्री 108 तो अगर मैं इसको यहाँ पे देखूँ तो सपोज इसको मैं कर देती हूँ ये हमारा बन गया लगभग यहाँ पर ठीक है 108 डिग्री लगभग ऐसे ही मान लेती हूँ यहाँ तक आ गया सपोज ये हो गया 108 डिग्री ठीक है अभी राइट नाउ आई एम नॉट हैविंग प्रोटेक्टर यू विल कीप द चांदा लाइक दिस अभी इस टाइम पे ऐसे आएगा और ये 90 डिग्री से आगे आप करके इतना मार्क कर देंगे ठीक है बाकी जो पॉइंट्स हैं वो आप इसको इसमें इंक्लूड मत करो कि मैम ने ऐसा समझाया है तो हम भी पॉइंट लगाएंगे नो ये मैंने सिर्फ इसलिए समझाया है कि आपको प्रोटेक्टर किस हिसाब से रखना है राइट तो अभी लेट्स कंटिन्यू विद अनदर वन ये अभी पहला हमने किया अब इसको हम क्लॉकवाइज चलाते हैं राइट ये पहला आ गया हमारा 108 degree. अब ये जो लाइन हमने नई बनाई अब ये बेस की तरह काम करेगी हमारे प्रोटेक्टर के लिए अब हमें अपने प्रोटेक्टर को यहाँ रखना है इस तरह से राइट उसके सेंटर को यहीं रखना है अब हमें कितना डिग्री चाहिए 72 डिग्री देखो ये हम लाइन से बनाते हैं जैसे जैसे ये गिवन है हमें बिल्कुल वैसे वैसे बनाना है और क्लॉक वाइज चलना है 72 डिग्री अब हम यहाँ पे बनाएंगे 72 डिग्री 72 degree. Suppose this is 72 degree. Then from here we'll make 90 degree. 90 degree. Suppose this is 90 degree. ये 90 degree बन गया. ठीक अब base ये बन गया. फिर 90 degree के लिए base ये बना. फिर अब base ये बनेगा. इसके base पे आके 54 degree का बन जाएगा. ठीक है. फिर ये base होके नहीं सॉरी ये कम बना है इसको मैं और उसको बढ़ा देती हूँ ये हमारा बन जाएगा 54 डिग्री का और फिर बन जाएगा 54 डिग्री लगभग और ये आ गया हमारा 36 तो हमने जो है वो चलना है क्लॉकवाइज जैसे जैसे हमें यहाँ पर गिवन है डिग्रीज जैसे जैसे हमने कैलकुलेट किया वैसे वैसे हम प्लॉट करते हैं तो सबसे पहला काम हमारा होता है मैं फिर से आपको एक बार बता देती हूँ एक सबसे पहले हमने एक रेडियस बनाना है वो कहीं पे किसी भी साइड आप बना लो मैं इस साइड बना रही हूँ क्योंकि इस साइड से सबसे ईजी रहता है बनाना इसको बेस बना के अगला बनाया फिर ये बेस बन जाएगा इसके बेस पे नेक्स्ट लाइन फिर ये बेस बन जाएगा इसके बेस पे नेक्स्ट लाइन फिर ये बेस बन जाएगा इसके बेस पे नेक्स्ट लाइन फिर ये बेस बन जाएगा इसके बेस पे नेक्स्ट लाइन इनका इन केस अगर है तो और बीच में हमें डिग्रीज लिखते जाना है या परसेंटेज लिखते जाना है वो आपकी मर्जी है जैसे मैं यहाँ पे डिग्री लिखने की बजाय मैं यहाँ पे परसेंटेज भी लिख सकती हूँ 30% 72 का कितना है 20% 90 का है 25% 15% एंड 10% राइट तो ये ऐसे बनता है पाई डायग्राम आई होप इट इज क्लियर टू यू अच्छा अब हमें इसके अंदर और क्या करना है और हमें इसके अंदर इनको अलग अलग तरीके से बताना है एक तो हमने यहाँ पे बता दिया राइट अब यहाँ हम शो करें इसको यहाँ पे
इसका की इंडेक्स के अंदर इनको अलग अलग कलर दे दो। सपोज यहाँ पे मैंने दे दिया ब्लू कलर, ब्लू कलर हो गया नॉर्थ इंडियन फूड के लिए। रेड कलर मैं लिख रही हूँ, आप कलर कर सकते हो, कलरफुल बना सकते हो इसको साउथ इंडियन के लिए, ठीक है। और ऑरेंज कलर हो गया चाइनीज के लिए, ग्रीन कलर हो गया इटालियन के लिए, और कौन सा कलर, येलो कलर हो गया मैक्सिकन के लिए। सपोज ये कलर्स यूज करके मैं इसमें शेडिंग कर दूंगी तो उससे जो है बहुत इजीली समझ में आ जाएगा कौन सा क्या है। तो ये हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। और इसके नाम मैं कोई और, अगर कलर नहीं तो मैं कोई और डायग्राम्स बना सकती हूँ उनके अंदर, कुछ भी मैं दे सकती हूँ उसके अंदर, ठीक है। तो बस मुझे इंग्रेडिएंट ऊपर जो हमारे जो की इंग्रेडिएंट है उसके अंदर हमें शो करना पड़ेगा। आई होप आपको पाई डायग्राम बनाना आ गया है। अब हम लोग आगे पाई डायग्राम के कुछ क्वेश्चंस, जैसे आपकी क्लासेस स्टार्ट होती है वील डू सम ऑफ द क्वेश्चंस ऑफ द पाई डायग्राम, एंड टुमारो इन माय नेक्स्ट वीडियो आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू द फ्रीक्वेंसी डायग्राम्स लाइक हिस्टोग्राम, पॉलीगोन एंड ओकाई। लाइक हियर डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन इज ओवर, नाउ वील फर्दर डू द ग्राफिकल प्रेजेंटेशन, राइट। नाउ वील स्टार्ट बाय डूइंग द ग्राफिकल प्रेजेंटेशन। सो ऑल द बेस्ट ऑल ऑफ यू, God bless you. Whatever your queries are, always welcomed. And ask anytime, any problem you are having. I'll be there for you.